Let's take some more examples related to the DFA. Let's say that we are designing the DFA for a language wherein the alphabet set is AB and the length of or the number of A's in the language mod 2 is equal to 0. It means the number of A's are even. So we have already designed this kind of the automata. This is very simple for us to design. But let's take the state as A. So let's say that A is the start state. With the one A, you move to state number B. And with the second A, you move to state number A. With the third A, you move to state number B. With fourth A, you move to state number A. And A should be the final state because the 0A, 2A, 4A, everything is getting accepted by this automaton. I think that the language, I don't need to form this language set because you are already familiar with this kind of the automaton. Now let's say that this was the L1 language and there is L2 language which says that the W, where W is the element of alphabet set AB, and the number of B's mod 2 is equals to 0. So in a similar way, we can form the automata for the B's also as we formed for A. So with 1B, you move to some state D. With the second B, you come back to state number C. With third B, you move to D. With 4B, you come to C. Hence, the C state should be the final state. Now, we have not seen other symbol. So let's do it for that as well. Let's say in the first automata, with B, you should remain at state number A. With B, you should remain with state B only because we are not concerned about the number of B's. We are only concerned about the number of A's, and number of A's should be even. So 0A, 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, and so on and so forth. The even number of A's are getting accepted by state number A. And similarly, in the second automata, we are not concerned about the A's. So with A, I should remain at state number C. And with A, I should remain at state number D. So 0B is acceptable. 1B is not acceptable. 2B is acceptable. 3B is not acceptable. 4B is acceptable, but 5B is not acceptable, and so on and so forth. So we have formed the automata for this. Now, let's say that I have to design a DFA for the same alphabet set AB, where the number of A mod 2 is equal to 0, and number of B mod 2 is also equal to 0. So since I already have the automata for both the cases, हमारे पास दोनों cases के लिए automata है, तो एक काम करते हैं कि जो automata हमारे पास mod 2 equals to 0 के लिए है, उसी को utilize कर लेते हैं, और उससे इस L3 language के लिए एक ऑटोमेटा बनाते हैं। सो हमारे पास पहले लैंग्वेज में L1 लैंग्वेज जिसमें कि A के इवन होने की बात कही गई है, उसमें स्टेट्स A भी हैं और नंबर ऑफ B इवन है, इसके लिए जो स्टेट्स हैं वो C D है। एक काम करते हैं, इसका क्रॉस प्रोडक्ट कर लेते हैं। सो इफ यू डू द क्रॉस प्रोडक्ट, आई विल हैव ए सी देन ए डी देन बी सी एंड बी डी। सो दीज आर द स्टेट्स दैट वी गेट। एक काम करते हैं कि हम इन्हीं स्टेट से एक ऑटोमेटा बनाते हैं। सो एक स्टेट है एसी स्टेट, एक स्टेट है एडी स्टेट, और एक स्टेट है बीसी स्टेट, और एक स्टेट है बीडी स्टेट। सो एसी, एडी एंड बीसी एंड बीडी। अगर आप एसी और बीसी की बात करें, तो इसमें देखिए कि स्टेट नंबर सी कांस्टेंट है,
जो वेरी कर रहा है वो ए और बी वेरी कर रहा है। तो हमारे हिसाब से भी अगर हमें ए मिलेगा तो लेट्स से हम यहाँ मूव कर जाते हैं, और बी से अगर ए मिलेगा तो हम ए में मूव कर जाते हैं। ये हमारा ऑटोमेटा वन जो L1 लैंग्वेज के लिए हमने बनाया था उसके अकॉर्डिंग हमने किया। सिमिलरली ए बी और बी डी स्टेट की अगर हम बात करें तो डी कॉन्स्टेंट है, तो ए लेने पे आप बी मूव कर जाइए और बी लेने पे आप ए मूव कर जाइए। सिमिलरली जो ए सी और ए डी स्टेट का अगर आप कंपेयर करें तो ए कॉन्स्टेंट है, जो मूव कर रहा है या जो वेरी कर रहा है वो सी और डी वेरी कर रहा है। तो सेकेंड ऑटोमेटा के हिसाब से अगर आपको बी मिले तो आप मूव कर जाइए डी स्टेट पे, और अगर आपको डी स्टेट से बी मिला तो आप सी स्टेट में मूव कर जाइए। सिमिलरली बी सी और बी डी स्टेट की अगर हम बात करें तो बी कॉन्स्टेंट है, सी डी वेरी कर रहा है। सो नाउ ऑन गेटिंग बी मूव टू द स्टेट नंबर डी, एंड और बी मिलने पे आप स्टेट नंबर बी सी पे आ जाइए। नाउ जो ऑटोमेटा है पहला वाला और ऑटोमेटा जो दूसरा वाला, दोनों में स्टार्ट स्टेट कौन सा है, ए और सी है, तो एसी को ही हम यहाँ पे भी स्टार्ट स्टेट बना देते हैं। जो L1 लैंग्वेज का ऑटोमेटा है उसमें स्मॉल ए सॉरी इस ए स्टेट हमारा फाइनल स्टेट है और सी स्टेट फाइनल स्टेट है L2 के ऑटोमेटा में, तो ए सी स्टेट को हम फाइनल स्टेट यहाँ पे बना देते हैं। अगर आप ध्यान से देखें कि हम वर्टिकली काउंट कर रहे हैं इसमें ए को और हॉरिजेंटली काउंट कर रहे हैं बी को, फाइन। तो अब हम एक काम करते हैं कि कुछ स्ट्रिंग्स लेते हैं और देखते हैं कि ये इसको एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता। सो मान लीजिए कि मेरे पास ए ए स्ट्रिंग है और बी बी स्ट्रिंग है, इसमें ए भी दो है और बी भी दो है, तो देखिए ये एक्सेप्ट करता है कि नहीं। सो हमारे पास ए सी स्टेट से हमने ट्रांजिशन स्टार्ट किया, ए से मूव कर गए बी सी, अगेन ए आया हम ए सी मूव कर गए, बी आया हम मूव कर गए ए डी स्टेट, और इसके बाद अगेन बी आया हम ए सी मूव कर गए। तो इसका मतलब क्या है कि ए सी फाइनल स्टेट है और ये दो ए और दो बी को एक्सेप्ट कर रहा है। इसी तरह से आप कोई भी और स्ट्रिंग ले लीजिए जिसमें इवन नंबर ऑफ एज और इवन नंबर ऑफ बीज हैं, ये एक्सेप्ट करेगा। तो इसका मतलब हमने क्रॉस प्रोडक्ट मेथड से इस ऑटोमेटा को बना लिया। ये ऑटोमेटा मुझे कुछ और भी चीजें बता रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ए डी स्टेट की बात करें, या ये देखते हैं कि क्या क्या पॉसिबिलिटी है मॉड्यूलस के होने पे, मतलब कि नंबर ऑफ ए और नंबर ऑफ बी से। ऐसा पॉसिबल है कि नंबर ऑफ ए इवन हो और नंबर ऑफ बी भी इवन हो। इस केस में हमने देख लिया है कि हमारा ए सी फाइनल स्टेट है। अगर मान लीजिए कि हमसे ये कहा जाए कि नंबर ऑफ ए तो इवन है लेकिन नंबर ऑफ बी ऑड है, अब हम ऐसा कोई स्टेट फाइंड करते हैं जिसमें कि नंबर ऑफ एज जो है वो इवन काउंट हो रहे हो बट नंबर ऑफ बीज जो काउंट हो रहे हो वो ऑड हो रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ ए इवन वाले जो स्टेट्स हैं वो है ए सी और ए डी। सो ऐसे जो स्टेट्स हैं वो ए सी और ए डी हैं। और अगर हम ये देखें कि नंबर ऑफ एज जिसमें बी ऑड है, अगर हम ए सी से स्टार्ट करेंगे तो ऑड हमें मिलेगा ए डी पे और बी डी पे, फाइन। सो अगर हम देखें फिर से एक बार, तो ए सी स्टेट ऐसा स्टेट है जिसमें कि इवन नंबर ऑफ एज भी एक्सेप्ट हो रहे हैं और इवन नंबर ऑफ बीज भी एक्सेप्ट हो रहे हैं। अगर हम ए डी स्टेट की बात करें तो ए डी स्टेट में एक बी पे आप ए डी पहुंच जाएंगे, जीरो ए और एक बी पे आप ए डी पहुंच जाएंगे, और इसके बाद अगर आप ए आपके पास एक बी है और उसके बाद फिर दो ए आ जाए तो भी आप जो है ए डी स्टेट पर रहेंगे, अगर चार ए आ जाए तो भी आप ए डी स्टेट पर रहेंगे। तो इसका मतलब क्या है कि जो ए डी स्टेट है उसमें नंबर ऑफ एज इवन है और नंबर ऑफ बी ऑड है, तो ए डी स्टेट को आप यहाँ पे फाइनल स्टेट बना सकते हैं। सो इट मीन्स इफ नंबर ऑफ ए इज इवन एंड नंबर ऑफ बी इज ऑड, यू कैन मेक द ए डी एज द फाइनल स्टेट। सो इफ यू हैव टू एक्सेप्ट द लैंग्वेज, लेट्स से दिस लैंग्वेज इज L4 एंड हियर यू आर सेइंग दैट द नंबर ऑफ ए इज इवन एंड नंबर ऑफ बी इज ऑड, इन दैट केस यू कैन सेट ए डी स्टेट एज अ फाइनल स्टेट। नाउ सिमिलरली इफ यू हैव टू सेलेक्ट द नंबर ऑफ ए एज ऑड
एंड नंबर ऑफ बी एस इवन। सो एसी और बीसी ऐसे स्टेट्स हैं जिसमें कि नंबर ऑफ बीज जो है वो इवन होंगे, लेकिन एसी तो ये बता रहा है कि दोनों ए और बी दोनों इवन है, तो ए ऑड कब होगा, जबकि एसी से बीसी स्टेट में मूवमेंट होगा। तो इसका मतलब क्या है, इस केस में बीसी मेरा फाइनल स्टेट होगा। और अगर हम ये कहें कि हमारे नंबर ऑफ ए भी ऑड हैं और नंबर ऑफ बी भी ऑड हैं, सो सिंगल ए से आप कहाँ कहाँ मूव कर सकते हैं, बीसी स्टेट में या बीडी स्टेट में, और सिंगल बी से आप कहाँ कहाँ मूव कर सकते हैं, या तो एडी स्टेट में या बीडी स्टेट में। तो केवल एक ही स्टेट अब ऐसा बचा है जिसमें कि दोनों ऑड हों, नंबर ऑफ ए भी ऑड और नंबर ऑफ बी भी ऑड। सो बीडी इस केस में मेरा फाइनल स्टेट है। सो आपने देखा कि क्रॉस प्रोडक्ट मेथड से ना केवल आप नंबर ऑफ ए इवन और नंबर ऑफ बी इवन, बल्कि ये चारों केसेस के लिए आप ऑटोमेटा बना सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। वी विल कम अगेन विद सम मोर कॉन्सेप्ट्स रिलेटेड टू द डीएफए इन द सब्सिक्वेंट लेक्चर्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग।